दोस्तों पेंगोंग को करते हैं अलविदा। यहाँ एंजॉय करने के बाद जा रहे हैं वापस ले की तरफ। ले तो नहीं जाएंगे बट कारू जाएंगे। तो अभी हमारा प्लान क्या क्या है वो मैं बताता हूँ आपको। सचिन क्या क्या प्लान है? यहाँ से कारू, कारू से दारचा। यहाँ से कारू, कारू से दारचा, देन मेरठ। नहीं, उसके बाद कसोल का है। कसोल का भी देखते हैं दोस्तों, होता है तो कुछ।